खरगोन जिले में लगातार रुक रुक कर हो रही बारिश से नदी नाले उफान पर है। महज 30 घंटे में करीब 8 इंच से ज्यादा बारिश होने से शहर की सड़कों और कई कॉलोनियों में जलभराव की स्थिति बन गई है। हालात ये है कि कई सड़कें तालाब में तब्दील हो गई हैं और लोगों का घरों से निकलना भी मुश्किल हो गया है। शहर के खंडवा बड़ौदा राष्ट्रीय राजमार्ग पर कृषि अनुसंधान केंद्र के सामने सड़क पूरी तरह पानी में डूब गई। सड़क पर खड़े वाहन भी पानी में डूबे नजर आ रहे हैं। वहीं शहर के कई इलाकों में जलभराव के चलते लोगों को भारी परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। शहर की अधिकांश सड़कों पर पानी भरने से राहगीरों और वाहन चालकों के लिए आवागमन मुश्किल हो गया है। प्रशासन के सामने जलभराव चुनौती बन गई है।